सैकड़ों गाड़ी आ रही है। शायद कल की डेट में आप रोड के ऊपर देखोगे तो इतनी गाड़ी आपको पंजाब नंबर की दिखाई देंगी, इतनी गाड़ी आपको हरियाणा नंबर की दिखाई देंगी। हमारे हरियाणा के अंदर एक जगह है मेवात। मेवात को काफी बदनाम किया जाता है क्योंकि वो मुस्लिम क्षेत्र है। सबसे ज्यादा गाड़ियां हमारे पीछे पीछे जो आ रही हैं वो मेवात से आ रही हैं और मुस्लिम साथियों की आ रही हैं। हर मस्जिद के अंदर वहां पे इतला कर दी गई है कि जिससे जैसा भी हो सब इसके मस्जिद के अंदर थोड़ा थोड़ा सहयोग जरूर एकत्रित करें ताकि पंजाब के अंदर जो बाढ़ पीड़ित इंसान उनके लिए मदद के लिए हम पहुंच सके। यानी कि अगर ग्राउंड लेवल पे आप जाके देखोगे किसी का दिल बुरा नहीं है, खाली आप टीवी देखोगे और राजनीतिक आदमियों के विचार सुनोगे तो वो कभी किसी को अच्छा नहीं बताएंगे।